नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल इंद्रधनुषी दुनिया में। मैं आज आपको सुनाऊंगी एक कविता जिसका नाम है जंगल में पिकनिक। और इस कविता में एक बंदर की मजेदार कहानी है। ध्यान से सुनिएगा, इस कहानी को सुनकर आपको बहुत मजा आएगा। झूठ बोलता था एक बंदर रहता था जंगल के अंदर। मोटा हाथी साथ निभाता, इसको गुस्सा कभी ना आता। शेर ने सबको चिट्ठी भेजी, जंगल में पिकनिक होगी। जाड़े का मौसम था आया, पिकनिक करना सबको भाया। राजा ने बांटी जिम्मेदारी, काम करेंगे सब बारी बारी। चीते ने सबका खाना बनवाया, बंदर ने पिज्जा मंगवाया। हाथी राजा लाए केला, भालू ने खूब नाच दिखाया। पानी की जिम्मेदारी थी बंदर की, बोला सबसे टंकी आएगी। पानी की चिंता छोड़ दो मुझ पर, मैंने किया है उसका ऑर्डर। तभी वहां एक गाड़ी आई, गाड़ी से निकला एक शिकारी। शिकारी ने बंदूक चलाई, मरने की अब नौबत आई। तभी पता है क्या हुआ? हाथी को जोर से छींकती आई। शिकारी उड़ गया हवा में ऊपर। भागा जल्दी जंगल से बाहर। अब बंदर की शामत आई, सबने इसको उठक बैठक करवाई। अंत में सबने धूम मचाई, जंगल में पिकनिक गई मनाई। तो बच्चों, झूठ बोलना गंदी आदत होती है ना। बंदर ने सबसे कहा कि वो पानी मंगवा रहा है। अगर हाथी ना छींकता तो शिकारी ना भागता तो क्या होता? इसलिए हमेशा सच बोलना चाहिए और ना ही किसी से झूठ बोलना चाहिए। हमेशा जंगल के जानवरों की तरह मिलजुल कर रहना चाहिए। अब हम लोग कभी भी इस झूठ बोलने वाले बंदर की तरह झूठ नहीं बोलेंगे और अपने साथियों का हमेशा साथ देंगे। उम्मीद है ये कविता आपको पसंद आई होगी। आगे फिर मिलेंगे एक नई कहानी या नई कविता के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।